जानिए शिवावतार नंदीश्वर की कथा। कैसे हुआ नंदी का जन्म और कैसे बना नंदी महादेव का सबसे प्रिय भक्त। वो नंदी जिसके बिना कोई भी शिवालय पूर्ण नहीं होता। शिवावतार के 19 रहस्यमय रूपों में से तीसरा अवतार नंदीश्वर अवतार। एक ऐसी कथा जो भक्ति को शक्ति बनाती है और सेवा को अमरता। प्रभु श्री राम, मैं युद्ध, बल और पराक्रम को समझता हूं, पर शिवालयों में एक दृश्य मुझे बार बार रोक लेता है। भगवान शिव, महादेव और उनके सामने मौन में विराजमान नंदी। क्या वे केवल वाहन है प्रभु, या उनके मौन में कोई ऐसी शक्ति है जो शब्दों से परे है? हनुमान नंदी वाहन नहीं है, वे उस भक्ति की कथा है जो स्वयं शक्ति बन गई। सुनो, ये गाथा है महर्षि शिलाद की और उस पुत्र की जो अंततः नंदेश्वर बना। बहुत समय पहले हनुमान, उस युग में जब धर्म और अधर्म संतुलन के लिए संघर्ष कर रहे थे, हिमालय की गोद में एक तपस्वी रहते थे, महर्षि शिलाद। उनका जीवन तप, त्याग और शिव भक्ति का प्रतीक था। उन्होंने संसार के सभी प्रलोभनों को त्याग दिया था, पर फिर भी उनके हृदय में एक रिक्तता थी। मेरे बाद इस ज्ञान का वाहक कौन होगा? यदि ये भक्ति यहीं समाप्त हो जाए तो इसका अर्थ क्या रह जाएगा? तब शिलाद मुनि ने वो संकल्प लिया जिसे केवल विरले ही ले पाते हैं। यदि महादेव चाहेंगे तो वे स्वयं मेरी कामना पूर्ण करेंगे। ओम नमः शिवाय। शिव समा रहे मुझ में धीरे धीरे हर पल। जिसे ढूंढा मैंने दुनिया में वो बैठा है मेरे अंदर। शिव ही मेरे आराध्य, शिव ही मेरे पिता। इस ज्ञान का क्या करूं बाबा, शिव ही मुझे तू बता। ना मेरा कोई घर बार, ना मेरा कोई वंश, ना नाम का घमंड रहा अब, ना कुल का कोई अंश। जो भी हूँ तेरा ही हूँ मैं, ये सच तू समझा दे। मेरी झोली भर दे बाबा, अपने नाम का वंश दे। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। माथे पे भस्म सजा ली है, मन में बसाया नाम। दुनिया के हर शोर से दूर शिव में मिला राम। ना दौलत चाहिए, ना शोहरत, ना चाहिए संसार। एक लोटा एक नाम काफी और तेरे चरणों का प्यार। ओम नमः शिवाय, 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 ओम नमः शिवाय। शिव समा रहे मुझ में, अब मैं नहीं तू ही तू। जो कुछ भी था मेरा बाबा, सब तुझ में ही खो गया यूं। ओम नमः शिवाय।
नमः शिवाय। हे शिलाद, तुम्हारी तपस्या मुझे प्रसन्न कर चुकी है, वर मांगो। हे देवों के देव, मुझे ऐसा पुत्र दीजिए जो आपके समान हो, अजर, अमर और जन्म से ही आपका अनन्य भक्त। तथास्तु, मैं तुम्हें अपने ही अंश से एक पुत्र प्रदान करूंगा। दूसरे दिन महर्षि शिलाद यज्ञ के लिए अपने घर के आंगन को खोद रहे थे। तभी उन्हें एक सुनहरा बक्सा दिखाई दिया। जैसे ही उन्होंने उसे खोला, उसमें से एक दिव्य बालक प्रकट हुआ, जिसके 2 छोटे सींग थे। उसके नेत्रों में शांति भी थी और साहस भी। तुम मेरे जीवन का आनंद हो। तुम्हारा नाम होगा नंदी। हर हर महादेव। मुझको अपना दास बना बाबा, मुझको कैलाश बुला ले बाबा। तेरे चरणों की धूल बनूं, बस इतनी कृपा कर दे बाबा। मेरे हृदय में तेरा वास, तेरे नाम से चलती हर सांस। तुझसे ही ये नैन मेरे, तुझसे ही मेरा हर विश्वास। हर हर महादेव, हर हर महादेव। मुझे अपना लो ओ भोले देव। हर हर महादेव, हर हर महादेव। तेरे नाम में ही मेरा भवभक्षण। जन्म जन्म से तेरा नाम जपूं, तेरे सिवा कुछ और ना चाहूं। ना धन चाहिए ना संसार, तेरे चरणों में ही समाऊं। प्रभु, इतनी कम आयु में नंदी ने इतना सारा ज्ञान कैसे प्राप्त किया? नंदी बाल्यावस्था से ही अध्ययन में पारंगत थे और वे चारों वेदों के ज्ञाता थे। उनका बाल्यकाल खेल में नहीं, ज्ञान में बीता। मुझे अपना बना ले बाबा। एक दिन आकाश से मित्र और वरुण, ये अप्सराएं महर्षि शिलाद के आश्रम में अवतरित हुईं। ये बालक, इतना ज्ञान? इसका अंत शीघ्र ही होगा। आयु और रूप ज्ञान का मापदंड नहीं होते। तुम हमें उपदेश दोगे? अहंकार पतन का मार्ग है। मैं तुम्हें श्राप देता हूँ। तुम्हारा ये तेज और सुंदरता ढल जाएगी और तुम्हारी सारी शक्तियां समाप्त होकर नष्ट हो जाएंगी। नंदी के श्राप से उनका सौंदर्य ढल गया। उनकी अप्सरा शक्तियां समाप्त हो गईं और वे साधारण मानुष योनि में परिवर्तित हो गईं। हमें क्षमा करें। ये दंड नहीं, ये आत्मशुद्धि का अवसर है। शिव की आराधना करो। नंदी का स्वप्न केवल एक था, महादेव की सेवा। अपने पिता शिलाद ऋषि की आज्ञा लेकर नंदी कैलाश की ओर भगवान शिव की खोज में प्रस्थान कर पड़े। बर्फ की खामोशी में एक नाम गूंजा, महादेव। उनके मार्ग में असंख्य बाधाएं आईं,
परंतु भक्ति भाव से ओतप्रोत नंदी कैलाश की ओर भगवान शिव के दर्शन की अभिलाषा में अविराम चलते रहे। नंदी हूँ मैं, भक्ति मेरी राह, कैलाश बुलाए मुझे मेरे शिव के पास। पाँव फिसले देह भी टूटा फिर भी उठा, क्योंकि तू है साथ। कर भी मैं रुका नहीं, टूटे बदन पर मन टूटा नहीं, तेरे दर्शन से बड़ा कुछ नहीं। कैलाश के द्वार जहां पहुंचा, आंखों में आंसू मन स्थिर हुआ। ये जीत या हार नहीं, ये भक्ति है, यही मेरी शक्ति है। जान भी चली जाए तो गम नहीं, तुझे पाने की ही बस एक आस है। तुम ही मेरे शिव, तुम ही मेरी शक्ति, तुमसे ही मेरा हर विश्वास है। अपने द्वार के दरवाजे खोलो बाबा, मुझको अपने दर्शन दो बाबा। दृष्टि उठाओ, कहो किस आशीर्वाद की कामना है। हे महादेव, इस जीवन की हर थकान मिट जाए अगर आपके चरणों में शरण मिल जाए। नंदी, तुम मेरे सबसे प्रिय भक्त हो। आज से तुम अमर और अजर हो। शिवालयों में तुम्हारा विशेष स्थान रहेगा। तुम मेरे गणों के अधिपति और कैलाश के रक्षक हो। जो भी भक्त अपनी मनोकामना तुम्हारे कान में कहेगा, वो सीधे मुझ तक पहुंचेगी। नंदी हूँ मैं, भक्ति मेरी राह, कैलाश बुलाए मुझे मेरे शिव के पास। पाँव फिसले देह भी टूटा फिर भी उठा, यही क्षण था जब नंदी बने नंदेश्वर। प्रभु, अब समझ आया, मौन भी शक्ति हो सकता है। हाँ हनुमान, जो स्वयं को अर्पित कर दे वही अमर होता है।